एक खबर आई है जिसने पाकिस्तान के होश उड़ा दिए हैं। पाकिस्तानी सीमा के पास पोखरण में फील्ड फायरिंग अभ्यास के दौरान भारत की मिसाइल मिस फायर हो गई। अभ्यास के दौरान टू सरफेस और एयर मिसाइल भी अपना रास्ता बदल गई। भारतीय सेना अधिकारियों के मुताबिक मिसाइलें जब उड़ी आसमान में तो विस्फोट हो गया और ये मिसाइलें खाली इलाके में जा गिरी। इन मिसाइलों का मलबा आसपास के खेतों में गिर गया और सेना ने कहा इससे जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है और मामले की जांच करनी शुरू कर दी है। अब हमने आपको ये बात तो बता दी कि भारत की 3 मिसाइलें मिस फायर हो गई हैं, लेकिन अब ये कौन बताएगा इस घटना के बाद पाकिस्तान का ब्लड प्रेशर एंड दिल की धड़कन कितनी ज्यादा बढ़ गई है। जब से ये खबर आई है तब से पाकिस्तान की मीडिया में ये बहुत ज्यादा चर्चे में आ रही है। कई लोग तो सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि पाकिस्तान ने अपने इलाकों को चेक करना शुरू कर दिया है और लोगों ने ये भी कहना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान देख रहा है कि कुछ चीजों को जहां रख के सोया था वो दोबारा देख रहा है कुछ चीजें वहां बची हैं या नहीं। अब लोगों का क्या करें, लोग तो कुछ भी बोलते हैं। लेकिन आपको बता दें कि भारत की ये तीनों मिसाइलें पाकिस्तान में नहीं गिरी हैं। इनका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। ये मिसाइलें तो भारत में ही कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से गिर गई थी और हम आपको बता दें इनमें से 2 मिसाइलों का मलबा मिल ही गया है और तीसरी का भी मिल ही जाएगा। और आपको बता दें ऐसी खबरें बेवजह पाकिस्तान की नींद उड़ा देती हैं। और आपको बता दें पिछले ही साल 9 मार्च को ब्रह्मोस मिसाइल रास्ता भटक गई थी और पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर घुस गई थी। भारत ने उसी समय कह दिया था कि ये मिसाइल अनजाने में चल गई है। इस घटना के बाद भारत ने एक्शन भी ले लिया था, लेकिन तभी से ही पाकिस्तान बोल रहा है कि ये गलती से मिसाइल कैसे चल गई और ये हमारे देश में इतनी अंदर कैसे घुस गई। अब सोशल मीडिया पे भी लोगों ने इस बात का भी जवाब देना शुरू कर दिया है। ये लोग कह रहे हैं कि ये बात चीन से पूछो कि भारत की मिसाइल पाकिस्तान में कैसे घुस गई, क्योंकि पाकिस्तान की सीमा पे तो चीनी एयर डिफेंस सिस्टम लगा था।